तो ये लीजिए दोस्तों, आज हम वापस आ गए हैं एक और अनबॉक्सिंग वीडियो के साथ। आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं टैग गेमर्स का ये बजट मैकेनिकल कीबोर्ड, जो कि मैंने मात्र 2199 रुपये में ख़रीदा था। तो चलिए इसको खोलते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, बेहद शानदार पैकिंग के साथ ही है कीबोर्ड आया है, और मैं उत्सुक हूँ देखने के लिए कि पैक के अंदर क्या क्या दिया गया है। तो चलिए इसको खोलते हैं। तो ये कुछ ऑपरेशन इंस्ट्रक्शंस वगैरह हैं, इनको कोई पढ़ता नहीं है। और ये देखिए दोस्तों, ये रहा हमारा नया मैकेनिकल कीबोर्ड। डब्बे को साइड रख देते हैं। उठाने में काफ़ी भारी महसूस हो रहा है। तो देखिए दोस्तों, ये रहा हमारा कीबोर्ड, और इसका ये 2 मीटर, मैं समझता हूँ करीबन 2 मीटर का ये केबल है, ब्रेडेड यूएसबी। लेकिन आगे कोई प्लेटिंग नहीं है, पर इस प्राइस पॉइंट पर हम कुछ और उपेक्षा रख भी नहीं सकते। तो काफ़ी क्लिकी फील है। चेरी एमएक्स ब्लू नहीं है, लेकिन उसका एक क्लोन है, तो उतना बुरा नहीं है। उसके मुकाबले में ये मेम्ब्रेन कीबोर्ड सुनिए कितना फ़र्क है आवाज़ का। तो चलिए, ये था हमारा नया कीबोर्ड। तो अब इसके लाइटिंग इफ़ेक्ट्स देखते हैं एक बार, इसको अपने लैपटॉप से कनेक्ट करके। तो ये लीजिए दोस्तों, ये कीबोर्ड कनेक्ट कर दिया गया है लैपटॉप से, और इसके लाइटिंग इफ़ेक्ट्स काफ़ी अच्छे दिखाई दे रहे हैं। ये मैं कहूँगा थोड़ी सी ब्राइटनेस ज़्यादा हो सकती थी, लेकिन हम इससे ज़्यादा की उम्मीद नहीं रख सकते इस प्राइस पॉइंट पे। तो चलिए मैं लाइट बंद करके दिखाता हूँ कि ये कैसे दिख रहे हैं। तो इसमें काफ़ी अलग अलग मोड्स भी दिए हैं, जो आप फंक्शन की के साथ स्क्रॉल लॉक दबा के ट्रिगर कर सकते हैं। तो ये तो रही जहाँ तक बात थी लाइटिंग इफ़ेक्ट्स की। तो चलिए इसकी टाइपिंग साउंड देखते हैं कैसी रहती है। दोस्तों, जहाँ तक बात है इस कीबोर्ड की, ये कीबोर्ड तो मुझे काफ़ी पसंद आया, और इसका टाइपिंग एक्सपीरियंस भी काफ़ी अच्छा है, और लाइटिंग भी प्राइस पॉइंट पे काफ़ी अच्छी है। तो मैं तो डेफिनेटली ये कीबोर्ड सबको रेकमेंड करूँगा, जो भी लोग ज़्यादा टाइप करते हैं या फिर एक बजट में एक अच्छा दिखने वाला कीबोर्ड चाहिए, तो यू कैन डेफिनेटली गो फॉर दिस। तो ये रिव्यू देखने के लिए बहुत बहुत थैंक यू गाइस, और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और लाइक बटन दबाएं, और सबके साथ ये वीडियो शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें, और बेल आइकन भी दबाएं, ताकि आपको मेरे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन